राम राम। आज मैं सभी माताओं को एक आसान घरेलू नुस्खो बता रही हूँ। जो 4 महीना का बच्चा से लेकर 4 साल तक का बच्चा को खांसी जुकाम सर्दी हवा पे दियो जावे छे। या छुआरा जायफल को आसान नुस्खो छे जे सर्दी जुकाम खांसी हवा पे रामबाण छे ते कहीं दियो जावे छे। मैं आपको बताऊंगी। अब आपा को 2 चीज की जरूरत है, एक छुआरो और एक जायफल। तो पहली तो ये जायफल को घस लो, छोटा बच्चा के लिए 2-3 बार घुमा लो। अब छिवारा को घुमा लो 4-5 बार। अभी मैं थोड़ा सा पानी मिला और गरम कर लो, वो 200 गरम करके बच्चा को शाम को सोती वक्त पिला दो। 2 या 3 दिन पिला दो। रामबाण से बच्चा के लिए दवाई।